बेटर टू रेन इन हेल देन टू सर्व इन द हेवन. गाइज माइट बी दैट यू हैव गोन थ्रू दीज लाइन्स समटाइम्स इन योर लाइफ. सो ऑब्वियसली वेयर डू यू फाइंड दीज लाइन्स? कैन यू आंसर मी? इफ नॉट देन ऑब्वियसली समथिंग इज लैकिंग. Guys, these lines are the very important line that appears in the greatest work, Paradise Lost, that was composed by one of the greatest poets of England. It was John Milton. So John Milton in Paradise Lost says about the freedom and the liberty of the man that better to reign in hell than to serve in the heaven. Paradise Lost, if we see, it was the greatest epic that was written in blank verse by John Milton. The time he was completely blind. Means it started in 1660 and it ended around in 1667. And first time it was published in 1667. In 1667 it was published in 10 books only. But later, being encouraged by the work of Virgil, that was Aeneid, he divided it into 12 books and republished it, edited it in 1674. So guys, these were the information about the Paradise Lost. Let us go through the more questions, some more questions of John Milton. So shuru karte hain guys, yahan se hum, here you can see John Milton and the questions based on it. The very first question comes here. Lycidas is a pastoral elegy written by Milton on the death of his, which of his friend? So guys, if we talk about the Lycidas, it is a greatest elegy, pastoral elegy we would be saying. So pastoral elegy basically kiski death pe likhi thi? Arthur Hallam? No. Cromwell? No. Edward King? Lord Fairfax. So obviously you would find here that it was written on the death of Edward King, one of his friend whom he got in friendship the time he was in the Cambridge. So Cambridge ke time mein wo unke bahut achhe dost the. So that was the reason he had written on the death of him. He drowned. Yani ki Edward King, if we talk about, he drowned in the sea. That was the Irish Sea. And after his death, this particular elegy had been written by Milton on his death. It means dedicated to him. Agle question ki baat karte hain guys. Who said to Milton, yeah, of Milton, thy soul was like a star and dwelt apart. सबसे पहले गाइज मैं बता दूं कि इस लाइन में अगर आप देखें तो which figure of speech has been used? तो it has been used the simile. यहां पे जो figure of speech है गाइज वो simile है. ये क्वेश्चन भी आपका बनाया है because here we use soul को किससे comparison किया गया है? स्टार से. और साथ में like का यूज हुआ है. और जैसे भी जब भी हम ये कंडीशन बनाते हैं तो हमारा बेसिकली क्या बनता है गाइज? इट बिकम्स द सिंपली. सो पहले क्वेश्चन को, अब क्वेश्चन बनता है कि किसने मिल्टन के बारे में कहा? तो ऑब्वियसली इट हैज बीन सेड बाय वर्ड्सवर्थ. इट वाज वर्ड्सवर्थ, वन ऑफ द ग्रेटेस्ट राइटर इन द रोमेंटिक एज. गाइस वर्ड्सवर्थ हैड रिटन वन वर्क लंडन 1802. लंडन 1802 या फिर हम इसे कहते हैं टू मिल्टन. तो इन दिस वर्क ही हैज रिटन दिस लाइन, दाई सोल वॉज लाइक ए स्टार एंड ड्वेल्ट अपार्ट. वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. अगले क्वेश्चन पे आते हैं और देखते हैं मिल्टन दाउ शुडस्ट बी लिविंग एट दिस आर. ये भी लाइन इसी पर्टिकुलर वर्क में अपीयर होती है. मिस मिल्टन को एक तरह से उन्होंने क्या किया, प्रेज किया है, प्रेजवर्दी बनाया है. वो बेसिकली इनको कहते हैं कि कम एंड राइज एंड रिटर्न द सेम ग्लोरी टू द इंग्लैंड दैट हैज बीन टोटली लॉस्ट बाई द न्यू जनरेशन. सो एक तरह से वो मिल्टन को एड्रेस करते हैं. तो यहां पर हम देखें तो इस लाइन में गाइस अगर हम देखें मिल्टन दाउ शुडस्ट बी लिविंग, यानी कि इस टाइम पे वो जिंदा नहीं है, इनको बेसिकली एड्रेस किया जा रहा है. तो इस लाइन में हमारे पास कौन सा फिगर ऑफ स्पीच आता है? एपोस्ट्रोफी. एपोस्ट्रोफी को हिंदी में कहते हैं संबोधन. यानी एपोस्ट्रोफी में बेसिकली हम किसी डेड पर्सन को, किसी एबसेंट पर्सन को या फिर किसी नॉन लिविंग को एड्रेस करते हैं. राइट गाइज, तो ये भी किसका आंसर आएगा? वर्ड्सवर्थ का. इन द सेम वर्क टू मिल्टन या फिर लंडन 1802. अगले क्वेश्चन की बात करते हैं. मिल्टन पैराडाइज लोस इज डिवाइडेड इन टू द सेम नंबर ऑफ द बुक्स एज. गाइज अगर हम बात करें यहां पर डिवाइन कॉमेडी, एलियट, ओडिसी, फेरी क्वीन, तो ये बिल्कुल डिफरेंट जाती है. 24 बुक्स में है होमर की लिखी हुई एलियट ओडिसी. एंड डिवाइन कॉमेडी अगर हम बात करें तो ऑब्वियसली इट वॉज रिटन बाई सम इटालियन राइटर. फेरी क्वीन इफ वी सी, it was by Spencer in 12 books.
सो गाइज स्पेंसर की ये बुक है, ये दंते की है, अगर हम फर्स्ट वन को देखें दंते की लिखी हुई ट्वेंट करनी, तो ये 12 बुक्स में है। हम अगर बात करें फेरी क्वीन की, दैट वॉज टोटली इन 12 बुक्स, और 12 बुक्स में हमारी कौन सी है, पैराडाइज लॉस्ट। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु इज नेक्स्ट इन कमांड आफ्टर सैटर्न इन द पैराडाइज लॉस्ट। गाइज अगर हम सैटर्न को देखें तो सैटर्न आपको कहां पे मिलते हैं एज अ कैरेक्टर, यू फाइंड इट हिम इन द पैराडाइज लॉस्ट एज अ एंटागोनिस्ट, मतलब ही प्लेज देयर द एंटागोनिस्ट, एडम इज द प्रोटागोनिस्ट देयर। सो बेसिकली सैटर्न इफ इज इन द कमांड, यानी कि ही इज सेकंड टू द गॉड, गॉड वाले कैरेक्टर के सेकंड में है, एंड हु इज सेकंड टू सैटर्न हियर, तो इट इज गाइस बेलजीबब। तो हम किसको आंसर देंगे, बेलजीबब। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, हमारे पास क्वेश्चन है, व्हाट इन मी इज डार्क इल्यूमाइन, व्हाट इज लो राइज रेज एंड सपोर्ट। ये लाइंस बच्चों पैराडाइज लॉस्ट के किस पर्टिकुलर बुक्स में अपीयर होती है, तो इट वॉज द बुक फर्स्ट, जो किससे शुरू होती है, दैट स्टार्ट्स विद द फॉल ऑफ सैटर्न, सैटर्न के फॉल से शुरू होती है, और ये लाइंस हम यहां पे चेक करते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, विच बुक ऑफ पैराडाइज लॉस्ट बिगिंस विद एन इन्वोकेशन टू लाइट, लाइट को इन्वोकेट करते हुए शुरू होती है, तो गाइज ये हमारी है बुक नंबर 3। टोटल देखिए कितनी बुक्स है हमारी, 12 बुक्स है, जिसमें सब स्मॉलेस्ट बुक अगर आप देखें गाइज, अगर हम इन 12 में से स्मॉलेस्ट बुक देखें तो इट इज बुक नंबर 7, और अगर हम लॉन्गेस्ट वाली देखें तो लॉन्गेस्ट वाली है हमारी बुक नंबर 9। ये हमारे डिफरेंट फैक्ट्स यहां पे हैं, तो आंसर हमारा बच्चों क्या बनेगा यहां पे, बुक नंबर 3। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, इन विच बुक ऑफ पैराडाइज लॉस्ट डज मिल्टन डिस्कस द प्रिंसिपल ऑफ फ्री विल एंड डिवाइन जस्टिस, यानी कि फ्री विल एंड डिवाइन जस्टिस को बेसिकली किसमें प्रूव करते हैं, तो हम यहां पे देखेंगे इट वॉज ऑल्सो द बुक नंबर 3, तो इट वॉज बुक नंबर 3, बुक नंबर 3 को हम यहां पे आंसर बनाएंगे, तो आंसर क्या होगा आपका, ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, हाउ मेनी इंग्लिश सोनेट्स इन ऑल वर रिटन बाय मिल्टन। गाइज इफ यू सी ही हैड रिटन टोटली 24 सोनेट्स, हाउ मेनी 24 सोनेट्स, बट आउट ऑफ 24 ओनली 18 वर इन इंग्लिश, 18 वर इन इंग्लिश, एंड आउट ऑफ 24 इट वॉज 6 दैट वॉज इन इटालियन, सो 6 वर द इटालियंस एंड 18 वर द इंग्लिश, सो 24 बुक्स वी कैन सी हेयर, सो आंसर हमारा गाइज क्या जाएगा, इट वॉज 18 नॉट द 24। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, व्हाट इज मिल्टन्स कॉमस। गाइज अगर हम कॉमस की बात करें, हम आर्केड्स की बात करें, दीज वर द ग्रेटेस्ट मास्क रिटन बाय हिम, तो गाइज यहां पे आंसर जाएगा हमारा मास्क। थोड़ा सा मैं आपको मास्क को बता देता हूं, मास्क बेसिकली किसके लिए यूज होता है, जस्ट टू रिप्रेजेंट सम डेटी सम गॉड एक्सेट्रा, तो यहां पे मास्क पहने जाते हैं और उसी के थ्रू हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं, बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या थी, ये इतना पॉपुलर क्यों नहीं था, द रीजन बिहाइंड इट वॉज टू कॉस्टली, यानी कि इफ यू टॉक अबाउट द कॉस्ट्यूम्स, इफ यू टॉक अबाउट द स्टेज एंड अदर लाइटिंग सिस्टम एक्सेट्रा, सो होल यूज टू बी वेरी कॉस्टली, सो दिस कॉस्ट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू बी अफोर्डेड बाय द नॉर्मल पीपल, द कॉमन पीपल, सो एट द टाइम ऑफ द सेलिब्रेशन, मीन्स इट माइट बी सम रॉयल सेलिब्रेशन और समथिंग एल्स, ऑब्वियसली इट यूज टू बी प्लेड, सो कॉमर्स एंड आर्केड्स, अगर बच्चों हम कॉमर्स एंड आर्केड्स की बात करें तो ऑब्वियसली दीज वर द टू मास रिटन बाई जॉन मिल्टन, जिसमें कॉमर्स हमारा ज्यादा फेमस है, कॉमर्स हमारा ज्यादा फेमस है, और मैं आपको बता दूं कि कॉमर्स बेसिकली किस पे बेस्ड है, इट इज ऑन द सेलिब्रेशन ऑफ द चेस्टिटी पे बेस्ड हमारा है, टेम्परामेंट पे बेस्ड है, सो गाइज होप दीज क्वेश्चंस वुड बी रियली हेल्पफुल टू यू पीपल, सो फॉर मोर क्वेश्चंस बी कनेक्टेड विद मी, थैंक यू सो मच।